हाय फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। मैं आपकी ट्रीज़ी विल चैनल से आपका स्वागत है। सो आपके आपके पास मैं अभी एक घरेलू नुस्खा शेयर करना चाहती हूँ। आजकल सर्दी खांसी और सर्दी का कंजप्शन नोज़ में, थ्रोट में बहुत ज़्यादा ही लगातार बढ़ते जा रहा है, बच्चों को हो या बड़ों को हो। सो हर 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 एक का घर में घी रहना बहुत कॉमन चीज़ है किचन में। सो यही देसी घी का दो दो बूंदे अपना राइट नोज में और लेफ्ट नोज में रात को सोने का टाइम पे अगर समझो आप डालोगे तो उससे आपको ब्रीथिंग प्रॉब्लम में इनफैक्ट कुछ इन्फेक्शन रहेगा तो बहुत यूज़फुल है ये घी। और घी में तो एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज रहता है। सो जो भी आपको इन्फेक्शन रहेगा तो घी का वजह से ठीक हो सकता है। और मॉर्निंग मॉर्निंग आपको बहुत अच्छा रिलीफ मिलेगा, क्योंकि मैंने खुद ये नुस्खा मेरा बच्चे के ऊपर ये किया है। सो वर्कआउट हो गया है। सो इसके लिए मैं आपसे शेयर कर रही हूँ ये। ओके, आई होप सो आप बच्चों को हो या बड़ों को हो यूज़ करोगे और मुझे फीडबैक ज़रूर दोगे करके आशा रख के मैं वीडियो समाप्त करती हूँ। थैंक यू।